फ्रेंड्स, आज हम सब लोग बात करेंगे सोमो कोल्ड टैबलेट के बारे में, जो कि एल्केम कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। इस टैबलेट का जो कंपोजिशन होता है, इसमें पैरासीटामॉल 500 mg, फिनाइलेफिनेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg, कैफीन 30 mg और डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 25 mg होता है। इस टैबलेट का उपयोग हम लोग साइनस के द्वारा या साइनस की वजह से होने वाले बंद नाक, बुखार, दर्द, नाक जाम तथा सर्दी के लक्षणों के लिए, छींकाना, गले की खराश के लिए यूज करते हैं हम लोग इसको। अगर इस कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं, मुंह सूखना, गला सूखना, चक्कर या कब्ज जैसी परेशानी हो सकती हैं। दवा को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर परामर्श लें। धन्यवाद।